शैलो, सरप्राइज एंट्री से चौंक गई क्या? हम दोनों का तो पैचअप हो गया ना, क्या करूं? तुमसे मुझे अकेले में मिलना है और तुम मिलना ही नहीं चाहती हो, इसलिए मैंने तुम्हें गोविंदा के स्टाइल में रास्ते में रोक दिया। मुझे किसी जरूरी काम से जाना है जीजू, प्लीज रास्ते से हट जाओ। रोको किसने? जाओ ना। लेकिन मुझे जानू कह के पुकारो ना। हे, पागल हो गए हो क्या? मैं किस टेंशन में और तुम्हें शादी की पड़ी है? तुम्हारे बाप का चक्कर ना, पता है कल मैं एक पंडित से मिला, जानती हो उसने क्या कहा? तुम्हारी पहली बीवी के मरने के बाद तुम्हें संतरे जैसी बीवी मिलेगी, यानी हमारी लाइफ सेट। मेरी बात सुनो, मैं ये चाहता हूँ कि हम दोनों रोज मिले और चांदनी रात में एक साथ बैठकर संतरे खाएं। बस तुम एक बार हाँ कर दो, डेट मैं फिक्स कर दूंगा। जस्ट शट अप। पहले ही हम अपने पापा के लिए परेशान हैं और तुम मुझे बीच सड़क में रोककर ऐसी घटिया बातें कर रहे हो। अगर दोबारा शादी की बात की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। हेलो हेलो, मैं आ रही हूँ। मैं जा रही हूँ, अब बहुत लेट हो गया है, फिर कॉल करती हूँ तब आ जाना। ओके बाय। छी, तुम्हारी वजह से मेरा काम खराब हो गया। फिर से शादी की बात की ना तो अब पीते ही रहोगे या बात भी करोगे? बात करने को रह क्या गया? मेरी जिंदगी मिक्सर में पिसे संतरे की तरह हो गई। अगर वो मान जाए तो मैं संतरे का बगीचा खरीदूंगा। मेरी साली ने मुझे पागल कर दिया है। उसने मुझे धमकी दी है कि शादी की बात मत करना। तुम मेरे दोस्त हो इसलिए कुछ कहना चाहता हूँ। कल रात को 12 बजे मैं 40 साल का हो गया हूँ। चुप कर, लॉटरी लगी है क्या? चुपचाप बैठ जा आराम से। मैंने सोचा था शादी करके कम से कम 10 साल खुशी से बिताऊंगा, लेकिन उसका इंटरेस्ट ही नहीं है। मुझे लगता है मैं वैसे संतरे की तरह हो जाऊंगा जो कभी बिकते ही नहीं है। मुझे बचा लो ब्रो। मैं तुम्हारा दर्द समझता हूँ। अब रास्ता भी बता दो ब्रो। देखो, कोई भी लड़की हीरो जैसे लड़के से शादी करना चाहेगी, तुम्हें बस हीरो जैसा बनना पड़ेगा। और हीरो बनने के लिए कल से मैं तुम्हारे हर सीन में हीरोपंती की तुम्हारी डिग्री बढ़ा दूंगा, नीचे से तुम्हें ऊपर फेंक दूंगा। मैं समझा नहीं। हम समझ गए, कंटिन्यू। शैलू जब मार्केट में सब्जी खरीदने जाएगी तो टिप टॉप बन के एंट्री मारना हीरो की तरह। तुम्हारी बातों से मेरे अंदर जोश आ रहा है ब्रो। कल से देखो मैं किसी हीरो की तरह उसके सामने जाऊंगा, उसके होश उड़ा दूंगा। थैंक यू ब्रो। संतरा भूल गए गुरु? तुम्हें मेरे संतरे की इतनी फिक्र? ड्रॉप करो। आई लव यू टू। I wanna follow you. I wanna follow you. I wanna सर नाकाबंदी आया? गाड़ी पार्क कर। follow you. अबे ये क्या? I wanna follow you. I wanna follow टी शर्ट मस्त है। कुछ ज्यादा ही टाइट नहीं लग रहा है? टाइट या लूज से क्या फर्क पड़ता है? हीरो लग रहा हो ना? हाँ, एकदम झकास लग रहे हो। थैंक यू ब्रो। अगर सामने कोई भी हीरो आए, सलमान हो या शाहरुख खान, टाइगर या वरुण, रणवीर सिंह या कपूर, सबकी वाट लगा दूंगा मैं। हे, क्या बोल रहा है तू? वो क्या है ना, मैंने कल रात को उन सबकी फिल्में देख ली। अरे वो देख, वही लड़की जिसके बारे में भाई बोल रहे थे। ओए, हाँ भाई, जा उसकी बहन को लेकर आ। ब्रो देखो शैलू आ गई। जल्दी से अब मुझे सीन बताओ, मैं उसके सामने हीरो बन जाऊंगा। पटा तुम्हें इन लूंगा। कपड़ों में कैसे हीरो बनाऊं समझ में नहीं आ रहा है। ओए, जाने मन, रोज देख रहा हूँ बिना देखे निकल जाती है। ओए, जाने मन, कभी हमें भी देखा करो। बस एक चुम्मी या एक जप्पी दे दे। सीन अपने आप बन गया है ब्रो। छोटी बहन को छेड़ने वाले की पिटाई की तो बड़ी बहन के लिए तुम बन जाओगे हीरो। हीरो सुपर, वो किल देम ऑल। जीजू आप यहाँ कहाँ ले जा रहे हैं इसे? अगर तुम लोगों ने दोबारा मेरी सालियों पर कमेंट किया तो तुम ज्यादा दिन धरती पर नहीं रहोगे। अपने आप पर कंट्रोल करना सीखो, समझे तुम लोग? अगर आइंदा किसी लड़की पर कमेंट किया तो तुम लोगों का वो हाल करूंगा जैसा कि मैं एक संतरे का करता हूँ। तो समझ नहीं आया, फिर से बोलो। कान साफ करना। ए मलिंगा, जब मैं डायलॉग मारता हूँ तो सब लोग साइलेंट रहा करो, वरना मैं वायलेंट हो जाता हूँ। अगर चुप नहीं रहेंगे तो क्या करेगा? ए रोड साइड, कहा था ना जब मैं डायलॉग बोलूं तो साइलेंट रहा कर, नहीं तो मैं वायलेंट हो जाता हूँ। तुझे पता है मैं कौन हूँ? हिम्मत है तो टच कर, टच कर, टच कर। ब्रो, इमेज का जूस निकल गया। देख रहा हूँ। मेरी शैलू मुझे देख रही है। सही तो देख रहा हूँ। ये सीन संभाल लो ब्रो। अब उस विलन से पिटे हुए हीरो का बदला तुम लोगे ब्रो। फिकर नॉट। जाने मत। कौन भाग कर रही है तू? इनकी तो लग गई।
सॉरी दोस्तों, गलती से मिस्टेक हो। तेरी क्या शॉट है। थोड़ा फटका तेज था, सॉरी। माफ कर। अरे क्यों मेरे हाथों से गुनाह करवा रहे हो? रुक जा। मैंने बोला था ना मेरे हाथों से। अरे क्यों मेरे हाथों से जुल्म करवा रहे हो? क्यों मुझसे गुनाह करवा रहे हो? मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। ओए, कहाँ जा रहा है? लगता है तेरा पेट अभी तक भरा नहीं ना, अभी हल्के हल्के फटके दिए। लगता है अभी रास्पबेरी निकालनी पड़ेगी। ए गिरी, आ जरा फटका। सर, इनकी बैंड बजाइए। खुद पे फूल फेंके कोई हीरो नहीं बनता, फूल अपने आप गिरने चाहिए, उसे कहते हैं हीरोगिरी। तुझे ऑडियंस मिल जाए तो डायलॉग बहुत मारता है, हाँ? बोलने में क्या जाता है? तुमने तो खून खराबा कर दिया ब्रो। तुम तो लड़ाई झगड़े के खिलाफ थे ना ब्रो। सडनली तुम्हारे कैरेक्टर में इतना बदलाव कैसे? ओह माय गॉड, खून नहीं अनार का जूस। तुमने तो कहानी ही बदल दी। मम्मी, बहुत खून निकल रहा है। ओ मोटा गेटे, इधर देख। वो खून नहीं था, अनार का जूस था, पोमेग्रेनेट। अच्छा, सच में? बहुत टेस्टी है। क्या ये सुपरमार्केट का फ्रूट है? खा लिया ना तूने, अब चल। ची मुझसे बर्दाश्त नहीं होगा। मेरी भयानक बेइज्जती हो गई। अरे ये तो जज्बाती हो गया। अरे ये एम्बुलेंस बुला रहे, शेर जख्मी हो गया। अरे वो सब छोड़ो, आराम से बैठ जाओ। अच्छा ब्रो, तो वहाँ हीरो बन गया, यहाँ हीरो बन गया। मैं धोबी के कुत्ता, ना घर का ना घाट का, दिमाग का नहीं हो गया। सर, इसके गुस्से से लग रहा है कि इसे गहरा सदमा लगा है। कोई ऐसा सीन सुना दीजिए जिससे शैलू का दिल पिघल जाए और ये शांत हो जाए। आइडिया, ऑपरेशन डैड विथ लव। अरे तुम्हें ऑपरेशन की पड़ी है? यहाँ मेरी खटिया खड़ी है। दिलवाले में शाहरुख अपने डैड से बहुत प्यार करता है ना? हाँ, शैलू अपने डैड से प्यार करती हाँ, है ना? हाँ, अगर तूने उसके घर जाकर उसके डैड का बर्थडे मनाया तो बर्थडे बना के मैं उसके दिल में घुस जाऊंगा। हाँ? सही है, क्या बात है? हाँ। ये इतनी रात को? ओए पगले, क्या हो रहा है इतनी रात को? नींद खराब कर दी सबकी। कहीं और जाओ। इमोशन है दादी माँ, इमोशन। कैसा मोशन? ये बुढ़िया सीन का कबाड़ा कर देगी। ओए बाप जी, आधी रात को ये सूट चश्मा पहनकर क्या तमाशा दिखाना चाहते हो? बॉयज रुक जाओ, तुम्हारा पैकअप हो गया। इन दोनों फलों में कौन सा सड़ा है, कौन सा ताजा है? अरे पगले, साफ साफ बात कर। अगर बता दिया तो समझ जाओगी ना। फल के सिद्धांत समझाता हूँ। भूख, नींद और सेक्स, ये इंसान और जानवर की चाहत होती है। Am I right? लड़कियों के सामने क्या बकवास कर रहा है, बदमाश कहीं का। ओके ओके, समझ गया। आप मुझे मारेंगे तो मुझे दर्द नहीं होगा, क्योंकि आई एम अ मैन विद जीरो इमोशन। लेकिन मेरे लव का इमोशन हाइपर एक्टिव है, कुछ इस तरह, इस बीट की तरह। रुको, बहुत हो गया ये बीट, हमें दिख रहा है। जीजू, अब क्या कर रहे हो? हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा। समझ गई तो सीन सुपर हिट होगा। मतलब? अगर मैं एनआरए होता तो सॉन्ग भी समझ लेती और सीन भी। Am I right? दिमाग खराब हो गया है। सॉरी, मैं तुम्हें अपना रूल ब्रेक करके सीधा सीधा बताता हूँ। आज तुम्हारे डैड का बर्थडे है। हाँ वो तो है। बॉयज, तुम्हारे डैड का बर्थडे आज सेलिब्रेट करना चाहता था तुम सबके साथ मनाऊं। अपने इमोशन को शेयर करना चाहता था। मैं इमोशनल फूल यहाँ पर अपना इमोशन शेयर करने आया और आप लोग इमोशनल हो गए, लेकिन कोई समझा नहीं। पता ही नहीं चलता कि दिन रात कैसे कट रहे हैं। लानत है मुझ पर, मैं अपनी बेटे का जन्मदिन भूल दादी गई। उदास मत होना। जीजू, आप तो सच में बदल गए हो। मैंने कहा था ना तुम्हें, आई एम जीरो कैरेक्टर, जीरो इमोशन, जीरो फैक्ट। राजा, तुम इस वक्त यहाँ? तुम्हारे डैड का बर्थडे है ना, तो बाप जी मुझे जबरदस्ती ले आए। अच्छा किया जीजू, आपकी नादानी में कुछ तो इमोशंस हैं। यस। मैं तुम्हारे डैड से कभी मिला नहीं, कहाँ है वो? वो यहाँ नहीं है, टूर पे गए हैं। तो फिर उन्हें कॉल करके विश करते।
बाप जी क्या है ये, बताना चाहिए था। ब्रो मैं तो भूल ही गया था, इमोशन में बह गया था। शैलू जाके जल्दी से डैड को कॉल करो, उन्हें अच्छा लगेगा हमसे बात करके। हाँ हाँ दीदी प्लीज कॉल करें बेटा ना। एक बार उनको कॉल करो, ये सब हमारे ही है ना। करो करो बेटी करो। अच्छा कॉल चल। करती हूँ। बेटी शैलू, हेलो, हैप्पी बर्थडे पापा। थैंक यू बेटा। सर पत्रकार की हत्या में उसका कोई गिरफ्तारी सर नहीं आईटी हुआ। ऑफिसर मूर्ति का मर्डर कैसे हुआ? हमें जवाब कुछ बताइए दीजिए। ना, पुलिस कुछ नहीं बताइए। एक मिनट एक एक करके पूछिए प्लीज। हम छानबीन कर रहे हैं, हम जल्दी ही उन्हें गिरफ्तार करेंगे और फिर आपको विस्तार से बताएंगे। I'll keep you posted, okay? राजा, सर I think that's all for now. Excuse me. Thank you, Thank you, sir. sir. Come. सुना तुमने? जर्नलिस्ट मूर्ति की मौत हो गई। सब चैनल वाले बोल रहे हैं कि वो एक मर्डर है। हाँ सर, देखा मैंने। खून देखकर मैं तो दहल गया। मैं अपनी आंखों से खून देख नहीं पाता, आप तो जानते ही हैं। राजा सिंपैथी से काम नहीं होगा। It doesn't help. हमें मुजरिमों को पकड़ना ही होगा। Do you understand? बिल्कुल सर, इट्स माई ड्यूटी। That's great. सर प्लीज सर, हमें थोड़ा और वक्त दे दीजिए। मैं आपके सारे इंस्टॉलमेंट्स जल्द से जल्द चुका दूंगी। हम पर रहम कीजिए। मैं इस बंद हुआ तो हम सड़क पर आ जाएंगे, प्लीज सर। देखो लड़की, मैं तो सिर्फ एक सरकारी नौकर हूँ, तो मुझ पे अब रोने धोने का कोई असर नहीं होता है। तो मुझसे बात करके कोई फायदा नहीं। हमें सिर्फ एक ही चीज चाहिए, वो है पैसा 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 पैसा। ये अच्छा मौका है, आज मेरी हीरोगिरी साबित हो जाएगी। इस मैटर को मैं अकेले संभाल लूंगा, वो आज मुझ पे फिदा हो जाएगी। क्यों रे, अगर तुझ में हिम्मत है और अगर तू मर्द है तो इस ताले पे सील लगा के दिखा। दाना, तुमने बहुत बड़ी गलती कर दी। मुझे हीरोगिरी दिखाता है। इस फिल्म में सिर्फ एक ही हीरो है, ये मल्टी स्टारर फिल्म नहीं है। मैंने बोला तूने सील लगा दिया, मेरे सामने हीरो बनता है। रुक, अभी दिखाता हूँ। इस सिचुएशन में संतरा काम नहीं आएगा, रॉड दे। सुनो जीजू, क्या कर रहे हो? रुको। चलो मुझे मत रोको। स्मार्ट बनने की कोशिश कर रहा है। इधर आ, इधर आ। ओफो। अरे शैलू है। हेलो हेलो, सुनो राजा, मुझे ज्ञान देता है। मुझे धमकी देता है। जो कहना है जाके कोर्ट चलो में मैं कहो, संभाल मैं रहा नहीं हूँ। सुनने वाला। चुप करो तुम। ये तो पुलिस ड्रेस में आया है। ब्रो, क्या सुपर टाइमिंग है। नेम प्लेट और ड्रेस इतनी जल्दी बनवा ली। और इनके पास तो गन्स भी है। डमी डमी। सर सही टाइम पे आए। ये इंस्टॉलमेंट नहीं दे रहे और हम अपना काम कर रहे हैं। इसने मेरा कॉलर भी पकड़ा सर। इसे पुलिस स्टेशन ले जाके खूब पिटाई करो। बाद में बात करते हैं, पहले सील खोलो। सर ये इनकी गलती है। किसी की भी हो, जिम्मेदारी मैं लेता हूँ। जो भी भरपाई होगी मैं कर दूंगा। जाओ जाके पहले सील खोलो। सर मैं आपकी वर्दी की बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ। इन्हें घसीट के अदालत ले जाना चाहिए। अरे चले, सब अदालत में देख हाँ, लेंगे। देखते हैं। चलो चलो सील हटाओ। क्या बात है ब्रो, नकली वर्दी से डर गया। हेलो, देखा, मैंने प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए राजा को नकली वर्दी में यहाँ बुलवाया। इसे कहते हैं स्मार्ट हीरोगिरी, है ना? अरे सील हटाया कि नहीं? वो वापस कभी नहीं आएंगे, मैं देख लूंगा, ठीक है? थैंक्स अ लॉट राजा। ये लो पकड़ो इसे, फुल एंड फाइनल पेमेंट। अब निकलो यहाँ से, दोबारा कभी मुड़ के मत आना, ठीक है? सदमा लगा। सर सबकी मदद करते हैं। उन्होंने ऐसा किया ताकि तेरी नौकरी नहीं जाए। ब्रो, ये रहा अगला सीन। मैंने खुद लिखा है। उत्तरी सर, पहली बार हीरो ने अपना सीन खुद लिखा है। तू तो मल्टीविटामिन हीरो है भाई। मल्टीविटामिन नहीं, मल्टी टैलेंटेड। हाँ। इसमें मेरा क्या रोल है? जब मेरी शैलू आएगी, उसे आई लव यू बोलना है।
कट्टू, मैं ताली बजाता हुए एंट्री मारूंगा और शैलू को लेक्चर सुनाऊंगा। मैं उसे चेतावनी दूंगा कि गली का हर छोकरा उसे आई लव यू बोलेगा अगर उसने मुझसे शादी नहीं की तो। मेरी शैलू सोच में पड़ जाएगी, उसे मुझे खोने का डर लगने लगेगा और यूरोप में हम दोनों गाना गाने के लिए निकल अरे रुको रुको ब्रो, इस बच्चे जैसे चेहरे से किसी लड़की को प्रपोज करोगे तो क्या वो फंसेगी? क्या कह रहे हो ब्रो? वो तुम्हें हाँ बोल देगी। इस बच्चे जैसे चेहरे से किसी को आई लव यू बोलोगे ना तो फंस जाएगी, इसलिए मैंने तुम्हें चुना। अगर तुम अभी नहीं गए तो अपने संतरे की कसम। संतरे की कसम मत खाओ वरना मेरा दिल टूट जाएगा। ओके ब्रो, मेरी शैलू आ गई। तुम्हें मैं क्या बताऊं, ये मेरे दिल की धड़कन है। क्या हुआ ब्रो, ये तुम्हें क्या हो गया? कैसे कैसे एक्सप्रेशन दे रहे हो? लगता है तुमने सिचुएशन को सीरियसली ले लिया है। हाँ? बोलना मत, शैलू मेरी है, मेरी, वो तुम्हारी भाभी है। हाँ आप जल्दी जाओ। ऑल द बेस्ट सर। राजा, अचानक यहाँ कैसे आ गए तुम? क्या कहूँ इसको, ये साड़ी में तुम बहुत अच्छी लग रही हो। डैड ने दी थी क्या? ये पूछने के लिए आए थे। ये क्या हो रहा है? ये उससे घुमा फिरा के बातें क्यों कर रहा है? सर सभी आपकी तरह सीधा नहीं बोल सकते ना, थोड़ा स्क्रीन प्ले तो होना चाहिए। मेरे बारे में क्या सोचती हो तुम? तुम में क्या कमी है? तुम सोना हो। जो लड़की तुमसे शादी करेगी ना, बहुत लकी होगी। जानते हो, अब ये भी मेरी संगति में रहकर डायलॉग मारना सीख गई है। तुम जल्दी समझ जाते हो। कोई छोटी बात है क्या? तो तुम क्यों नहीं बन जाती वो लकी लड़की? शायद तुम्हें बुरा लगा, पर मैंने अपने दिल की बात कह दी। तुम मुझे अच्छी लगती हो। मस्त एक्टिंग कर रहा है। इस बार का नेशनल अवार्ड तो ले गया है। लेकिन मुझे तुमसे सुनना है। अगर तुम्हारी रजामंदी होगी तभी ये शादी हो पाएगी। अगर तुम्हें कोई प्रॉब्लम ना हो। सुपर, बिल्कुल ऐसा ही होगा। तुम्हारी शादी में और देरी हुई तो हर लड़का तुम्हें ऐसे आई लव यू बोलेगा। और तुम्हें ये बात समझाने के लिए मैंने ब्रो के साथ मिलकर नाटक किया। क्या बात है ब्रो, क्या एक्सप्रेशन थे, क्या डायलॉग्स थे, मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है। यू डिड वेरी गुड जॉब, कीप इट अप। कैसा लगा जानू? चलो यहाँ से जल्दी से कट लेते हैं। कोई आवाज आई? मैंने तुम्हें थप्पड़ मारा। एक हफ्ते से देख रही हूँ तुम्हें। जब बीच रास्ते वो गुंडे छेड़ रहे थे तब मेरी बहन को ले जाकर तुमने उन्हें जानबूझकर उकसाया। अच्छा हुआ कि ये वहाँ टाइम पर आ गए, नहीं तो तुम्हारी वजह से कितनी बड़ी मुसीबत आ जाती। लानत है तुम पर। वो मेरी गलती थी, मैंने ही लोन के इंस्टॉलमेंट्स नहीं पे की थी और तुमने बैंक मैनेजर पर हाथ उठाया। ये पुलिस ड्रेस में वहाँ आए और चेक देकर सारी इंस्टॉलमेंट्स चुकता कर दी। नहीं तो आज हम सब जेल में होते, सिर्फ तुम्हारी वजह से। इसने ये सब मेरे सामने हीरो बनने के लिए नहीं किया, बल्कि मुझे मुसीबत से बचाने के लिए किया। ये हमेशा दूसरों की मदद करते हैं। सुनो, वो शादी के लिए ये सब ड्रामा नहीं करते। राजा, आज तुमने जो मंदिर में कहा है कि तुम मुझे पसंद करते हो, ये बात मेरे दिल को छू गई। मुझे ऐसा लगता है कि मैं भी तुमसे प्यार करती हूँ। आई लव यू। हाँ? ये कैसा ट्विस्ट है? क्या लगता है उसे? मैंने उन दोनों को मिलवाया था, इश्क लड़ाने के लिए नहीं। क्या हुआ, इतने गुस्से में क्यों हो? मेरी बात ध्यान से सुन लो। उसकी शादी मुझसे होगी। उस लड़के ने ब्रो बन के धोखा दिया है। मेरी पीठ पे खंजर मारा उसने। ये क्या बोल रहे हैं जीजू? ऐसा नहीं हो सकता। मैं तुम्हारा जीजू नहीं हूँ, वो ब्रो तुम्हारा जीजू बन गया है। वो उससे ही शादी करेगी, उसने मुझे साफ साफ कह दिया है। सुन, अगर उसने ऐसा कहा होगा तो पक्का कोई कारण होगा। अरे कारण तो होगा ही। मैं यहाँ संतरे बेचता हूँ और वो अमेरिका से आया हुआ NRI है और पैसे वाला भी है। जैसे उसे पता चला उसे फंसा लिया। समझ गई? संतरा अच्छा हो या खराब, एक बार खरीद लिया तो वापस नहीं किया जाता। चाहे उसका रंग खराब हो या खाने में खट्टा हो, एक बार बिका तो बिक गया। ऐसा हंगामा मत कर, पड़ोसी सुन लेंगे। पहले से घर की बदनामी हो रही है। अब खोने के लिए बचा ही क्या है? जिन्हें नहीं पता उनको भी बताऊंगा मैं। अरे आ जाओ, हमारे घर की कहानी सुनो। मैं इस घर का दामाद हूँ, वो इस घर का दामाद नहीं है। आए तो उसे बता देना। 7 फेरे, 7 रस्म और शादी भी इस 40 साल के जवान के साथ होगी। कान खोल के सुन लो, अगर किसी ने शादी में कोई ड्रामा किया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, संतरे की कसम। उसे शादी के लिए मनाओ।
हार्ट अटैक। हार्ट की आर्टरीज ब्लॉक हो गई है, ऑपरेशन करना होगा, अर्जेंट है। तो देर किस बात की है डॉक्टर? उन्होंने कहा उनका बेटा यहाँ होना चाहिए। वो ऑपरेशन के लिए राजी नहीं होंगी जब तक उनका बेटा यहाँ नहीं आता। शैलू, इस वक्त तुम्हें कमजोर नहीं होना है। देखो, रोने से कोई फायदा नहीं होगा। जल्दी से अपने डैड को बुला लो, नहीं तो दादी की जिंदगी खतरे में पड़ जाएगी। अब उठो, उन्हें कॉल करो जल्दी। अपने कलीग आईटी ऑफिसर नारायण का मर्डर करके केएलएन शास्त्री फरार हो गया है। तमाम कोशिशों के बावजूद वो हमारे हाथ नहीं आया। सर, कितनी बेरहमी से खून किया है। इसमें जरा भी इंसानियत नहीं है क्या? इंसान है या जानवर? सही कहा, यही है वो जानवर। कृष्णा, ये केस तुम्हें लेना चाहिए। उसकी दूसरी बेटी को पता होगा कि वो कहां पर है। फरार होने के बाद वो उसी से कांटेक्ट कर रहा है। हमारे डिपार्टमेंट की पुलिस ने उसकी फैमिली से कड़ी पूछताछ की है। पुलिस के डर से उन्होंने खुदकुशी करने की भी कोशिश की। मैं ये केस तुम्हें इसलिए दे रहा हूं ताकि तुम इस केस को प्यार से हैंडल करो। अब ये केस जल्दी सुलझाओ। ये क्या माँ, तुमने ये क्यों कहा कि मेरे बगैर ऑपरेशन नहीं करवाओगी? कम से कम एक बार तुम्हें देख तो लूं, बस यही काफी है। मुझे फर्क नहीं पड़ता जीऊं या मरूं। माँ, तुम्हें कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा माँ, घबराओ मत। पापा, और कितने दिन हमें ये सब सहना होगा? बेटा, बहुत बड़े बड़े लोग इसमें शामिल हैं, इसलिए मैं खुलकर सामने नहीं आ पा रहा हूँ। अगर मुझे पुलिस ने पकड़ लिया तो मुझे यकीनन जेल हो जाएगी। जेल में खुदकुशी करने के अलावा मेरे पास कोई और रास्ता नहीं होगा। हम आपके बिना नहीं रह सकते। ऐसा क्यों बोल रहे हैं आप? मुझे इस बात का भी दुख है कि मैं अपनी बेटियों को अच्छी शिक्षा नहीं दे पाया, और तो और ना ही इस हालत में हूँ कि तुम लोगों की शादियां करवा सकूं। एक फरिश्ता हमारी मदद कर रहा है। जब तक वो साथ में, हमें किसी बात की चिंता नहीं। राजा हमारे लिए आपकी तरह ही है पापा, यकीन रखिए कुछ नहीं होगा। वो सच में हमारे लिए किसी फरिश्ते से कम नहीं। हाँ बेटा, वो भगवान का भेजा हुआ एक फरिश्ता ही है। नहीं, उसकी हालत देखकर मैं उसे गिरफ्तार तो बिल्कुल नहीं कर सकता। मैं उस बेचारे को उसके बच्चों से दूर कैसे कर सकता हूं? उसे अरेस्ट नहीं कर सकता, चाहे कुछ भी हो जाए। You are under arrest. You are under arrest. और जानते हो मैं कौन हूं? पुलिस, सर्कल इंस्पेक्टर पुलिस। और ये एसीपी राजा, क्राइम ब्रांच। क्यों पैरों तले जमीन खिसक गई? ये सब हमारा प्लान था। इन्होंने इससे प्यार का नाटक किया सिर्फ तुम्हें पकड़ने के लिए। पता है तुम्हारे बाप को पकड़ने के लिए हमें कितना पापड़ बेलना पड़ा? पहले तुम्हारे जीजा से दोस्ती की, फिर तुम्हारी मदद करने के बहाने तुम्हारे परिवार के करीब आया, सिर्फ तुम्हारे बाप को पकड़ने के लिए। यही नहीं, तुम्हारे बाप के जन्मदिन पर तुम्हारे जीजा के हाथों केक भी भिजवाया और तुम्हें तुम्हारे बाप के साथ फोन पर बात करने के लिए मजबूर भी करवाया ताकि हम इसका लोकेशन ट्रेस कर सकें। और जब तुम सर के प्यार के जाल में फंस गई तो इन्होंने तुम्हारे पिता के बारे में तुमसे कई सवाल भी किए। पता है क्यों?
इसे गिरफ्तार करने के लिए। जब तुम्हारी दादी ब्लड प्रेशर की वजह से बेहोश हुई तो डॉक्टर को हमने बेहोशी की वजह हार्ट अटैक बताने को कहा और तुम्हारे बाप को बिल से निकलवाया, और ये सब किया हमारे एसीपी राजा सर ने। और इसे अरेस्ट करने का क्रेडिट जाता है मुझे। सर जल्दी चलिए, वो पागल उन्हें गोली मार देगा। प्लीज सर जल्दी चलिए, प्लीज प्लीज।